हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज एमी। जिस तरीके से मैं आपको इंग्लिश सिखा रहा हूँ वही तरीका जिससे कोई बच्चा अपनी मदर लैंग्वेज सीखता है, देख कर सुन कर। तो जैसे कि आप जानते हैं, मैं कलंक मूवीज़ के सारे सेंटेंसेस पार्ट बाय पार्ट लेकर आ रहा हूँ, जिसके अभी तक मैंने 12 पार्ट्स कंप्लीट कर दें। दिस इज़ पार्ट 13। तो चलिए शुरू करते। इसका पहला सेंटेंस है, रूफ का इसमें कोई हाथ नहीं। यहाँ पर जफर यानी कि वरुण धवन अपने फ्रेंड्स अब्दुल मियाँ से बोल रहे हैं, रूफ हैज़ नो हैंड इन दिस, रूफ हैज़ नो हैंड इन दिस। अंधा प्यार दिमाग के सारे दरवाजे बंद कर देता है। ब्लाइंडेड लव शट्स द डोर्स ऑफ द माइंड, ब्लाइंडेड लव शट्स द डोर्स ऑफ द माइंड। आप नहीं देख पा रहे हैं, चौधरी आपके साथ खेल रहा है। यू कांट सी चौधरी इज प्लेइंग विद यू, यू कांट सी चौधरी इज प्लेइंग विद यू। लेकिन मैं अंधा नहीं हूँ, बट आई एम नॉट ब्लाइंड, बट आई एम नॉट ब्लाइंड। आप उसे माफ़ कर सकते हैं अगर आप चाहें। यू कैन फॉरगिव हर इफ़ यू वॉन्ट, यू कैन फॉरगिव हर इफ़ यू वॉन्ट। लेकिन मैं उस औरत से आपको बदला लूँगा, बट आई विल टेक योर रिवेंज फ्रॉम दैट वूमेन, बट आई विल टेक योर रिवेंज फ्रॉम दैट वूमेन। अगर तुमने उसे छुआ, इफ़ यू टच हर, इफ़ यू टच हर, हमारे रिश्ते के साथ मैं आपकी गर्दन भी काट दूंगा। अलॉन्ग विद अवर रिलेशन आई विल चॉप योर हेड ऑफ, अलॉन्ग विद अवर रिलेशन आई विल चॉप योर हेड ऑफ। प्यार अक्सर आपसे गलतियां करवाता है। लव ऑफन मेक्स यू कमिट मिस्टेक्स, लव ऑफन मेक्स यू कमिट मिस्टेक। मैं आपको आगाह किया था यानी कि मैंने आपको बताया था। आई वुड वॉर्न्ड यू, आई वुड वॉर्न्ड यू, मैंने आपको बताया था। आप मुझे गलत समझ रहे हैं। यू आर गेटिंग मी रॉन्ग, यू आर गेटिंग मी रॉन्ग। मैंने कसम खाई थी। आई वुड स्वॉर्न दैट, आई वुड स्वॉर्न दैट। मैं यहाँ दोबारा कभी नहीं आऊँगी। आई वुड नेवर कम हियर अगेन, आई वुड नेवर कम हियर अगेन। लेकिन आज तुम्हारी वजह से मुझे अपनी कसम तोड़नी पड़ी। बट टूडे बिकॉज ऑफ यू आई हैड टू ब्रेक माई वो, बट टूडे बिकॉज ऑफ यू आई हैड टू ब्रेक माई वो। आप नहीं जानती मेरी क्या हालत है। यू डोंट नो वॉट आई एम गोइंग थ्रू, यू डोंट नो वॉट आई एम गोइंग थ्रू। अफसोस अब वो बिगड़ने वाली है, यानी कि अब जो आपकी हालत है वो और ज़्यादा बिगड़ने वाली है। पिटी इट्स ओनली गोइंग टू गेट वर्स, इट्स ओनली गोइंग टू गेट वर्स। जफर बलराज और मेरा बेटा है, जफर इज़ बलराज एंड माई सन, जफर इज़ बलराज एंड माई सन। उसने आपका इस्तेमाल किया इस घर को बर्बाद करने के लिए। ही इज़ यूज्ड यू टू डिस्ट्रॉय दिस हाउस, ही इज़ यूज्ड यू टू डिस्ट्रॉय दिस हाउस। वह मुझसे प्यार करता है, ही लव्स मी, ही लव्स। मैंने उसकी आंखों में देखा है, आई हैव सीन इट इन हिज आइज, आई हैव सीन इट इन हिज आइज। वह आपसे शुरू से झूठ बोल रहा है, ही हैज़ लाइड टू यू फ्रॉम द बिगनिंग, ही हैज़ लाइड टू यू फ्रॉम द बिगनिंग। उसने ज़रूर बहुत सी गलतियां की है ज़िंदगी में। ही मस्ट हैव मेड सम मिस्टेक्स इन हिज लाइफ, ही मस्ट हैव यानी कि मस्ट हैव मेड सम मिस्टेक्स इन हिज लाइफ। लेकिन हमारा प्यार सच्चा है, बट अवर लव इज़ ट्रू, बट अवर लव इज़ ट्रू। आप पढ़ी लिखी हैं, अकलमंद हैं, यू आर एजुकेट एंड सेंसिबल, यू आर एजुकेट एंड सेंसिबल। वह हीरा मंडी का लड़का है, ही इज़ अ बॉय फ्रॉम हीरा मंडी, ही इज़ अ बॉय फ्रॉम हीरा मंडी। उसकी ज़िंदगी में उसके बिस्तर के बाहर औरतों की कोई कीमत नहीं है। इन हिज लाइफ नो वुमेन होल्ड्स एनी वैल्यू आउटसाइड हिज बेड, इन हिज लाइफ नो वुमेन होल्ड्स एनी वैल्यू आउटसाइड हिज बेड। वह बस यही चाहता है कि किसी भी तरह लोगों के बीच बलराज चौधरी को जलील कर पाए। All he wants is to publicly humiliate Balraj Chaudhary. All he wants is to publicly humiliate Balraj Chaudhary. और आपके अंधे प्यार ने and your blind love यानी कि और आपके अंधे प्यार ने उसे यह मौका दिया है। Has given him that opportunity. Has given him that opportunity. यह सच है। This is the truth. This is the truth. स्वीकार करो इसे। Accept it. यहाँ तक कि अगर आप अपने पति को छोड़कर उसके पास चली भी जाती हैं। Even if you had left your husband and gone to him, even if you had left your husband and gone to him, वह आपको स्वीकार नहीं करता है। He wouldn't accept you, he wouldn't accept you, he wouldn't accept you. आपको उससे प्यार करना चाहिए जो आपकी इज्जत कर सके। You should love someone who respects you, you should love someone who respects you. और आपसे आपकी मोहब्बत से ज़्यादा मोहब्बत कर सके। And can love you more than you can, and can love you more than you can. रूप तुम उसका प्यार नहीं हो, रूप यू आरंट हिज लव, रूप यू आरंट हिज लव। तुम उसका इंतकाम हो, यू आर हिज वेंजियंस, यू आर हिज वेंजियंस। और वह सिर्फ अपने इंतकाम से मोहब्बत करता है। एंड ही लव्स ओनली हिज वेंजियंस, एंड ही लव्स ओनली हिज वेंजियंस। परिवार की लड़ाई जीतने के लिए टू विन योर फैमिली फ्यूड, टू विन योर फैमिली फ्यूड। आपने इतने सालों के लिए मुझे इन सियासी जंगों में फंसा दिया। यू इंटेंगल्ड मी इन अ पॉलिटिकल टर्मोइल फॉर ऑल दिस ईयर्स, यू इंटेंगल्ड मी इन अ पॉलिटिकल टर्मोइल फॉर ऑल दिस ईयर्स। सब सही कहते हैं, एवरीवन सेज राइट, एवरीवन सेज राइट। आप जैसे लोगों का कोई ईमान नहीं होता। दैट पीपल लाइक यू हैव नो इंटेग्रिटी,
दैट पीपल लाइक यू हैव नो इंटीग्रिटी, जो आग आपने जलाई है, द फायर यू इग्नाइटेड, द फायर यू इग्नाइटेड, उस आग का इस्तेमाल करके मैं इस शहर को जला दूंगा। आई विल यूज़ द सेम फायर टू बर्न दिस सिटी डाउन, आई विल यूज़ द सेम फायर टू बर्न दिस सिटी डाउन, यहाँ तक कि आप भी मुझे नहीं रोक पाएंगे। इवन यू वॉन्ट बी एबल टू स्टॉप, इवन यू वॉन्ट बी एबल टू स्टॉप, जो आपने शुरू किया है वह जरूरी था। वॉट यू स्टार्टेड इट वॉज नेसेसरी, वॉट यू स्टार्टेड इट वॉज नेसेसरी, जफर ने हमेशा मुझसे नफरत की है, जफर हैज़ ऑलवेज हेटेड मी, जफर हैज़ ऑलवेज हेटेड मी, वह थोड़ी और नफरत मुझसे कर लेगा। ही विल हेट मी अ लिटिल मोर, ही विल हेट मी अ लिटिल मोर, लेकिन कम से कम वह सुरक्षित तो रहेगा। बट एटलीस्ट ही विल बी सेफ, बट एटलीस्ट ही विल बी सेफ, ऐसी ज़िंदगी का क्या मतलब, व्हाट्स द यूज़ ऑफ दिस लाइफ, व्हाट्स द यूज़ ऑफ दिस लाइफ, जब आपने उसके जीने का मकसद ही छीन लिया। व्हेन यू हैव स्नैच्ड अवे द ओनली पर्पज टू लिव, व्हेन यू हैव स्नैच्ड अवे द ओनली पर्पज टू लिव, नाजायज प्यार हमेशा ही बर्बादी की तरफ ले जाता है। इलिजिटमेट लव ऑलवेज लीड्स टू डिस्ट्रक्शन, इलिजिटमेट लव ऑलवेज लीड्स टू डिस्ट्रक्शन, उसका नाम जफर है, तुम्हारा भाई, हिज नेम इज जफर योर ब्रदर, यहाँ पर संजय दत्त बोल रहे अपने बेटे से, हिज नेम इज जफर योर ब्रदर, तुम उसे ईद की रात मिले थे, यू वुड मेट हिम ऑन द नाइट ऑफ ईद, यू वुड मेट हिम ऑन द नाइट ऑफ ईद, मुझ में अपनी गलतियाँ स्वीकार करने की हिम्मत नहीं थी। आई डिडंट हैव द करेज टू एडमिट माई मिस्टेक्स, आई डिडंट हैव द करेज टू एडमिट माई मिस्टेक्स, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, प्लीज़ फॉरगिव मी, प्लीज़ फॉरगिव मी, आपने फैसला मुझ पर छोड़ दिया, यू लेफ्ट द डिसीजन टू मी, यहाँ पर अली भट्ट बोले अपने हस्बैंड से, यू लेफ्ट द डिसीजन टू मी, मुझे हीरा मंडी में किसी से प्यार हो गया था, आई वुड फॉलन इन लव विद समवन इन हीरा मंडी, आई वुड फॉलन इन लव विद समवन इन हीरा मंडी, आपने हमेशा मुझसे सच कहा है, यू हैव ऑलवेज टोल्ड मी द ट्रूथ, यू हैव ऑलवेज टोल्ड मी द ट्रूथ, अब जब हम अपनी शादी को निभाने की कोशिश कर रहे हैं, नाउ व्हेन वी आर ट्राइंग टू कमिट टू दिस मैरिज, नाउ व्हेन वी आर ट्राइंग टू कमिट टू दिस मैरिज, मैं आपसे अपना सच बताना चाहती हूँ, आई वॉन्ट टू टेल यू माई ट्रूथ, आई वॉन्ट टू टेल यू माई ट्रूथ, इस रिश्ते में इज्जत होगी लेकिन प्यार नहीं, दिस रिलेशनशिप विल हैव रिस्पेक्ट बट नॉट लव, दिस रिलेशनशिप विल हैव रिस्पेक्ट बट नॉट लव, आशा करती हूँ आपका दिल मुझसे बड़ा हो, आई होप योर हार्ट इज़ बिगर देन माइन, आई होप योर हार्ट इज़ बिगर देन माइन, और समय के साथ आप मुझे माफ़ करते रहें, एंड इन टाइम यू फाइंड इट इन यू टू फॉरगिव मी, एंड इन टाइम यू फाइंड इट इन यू टू फॉरगिव मी, आप किसी से प्यार करती थी, यू यूज टू लव समवन, यू यूज टू लव समवन, फिर क्या बदल गया, देन वॉट चेंज, देन वॉट चेंज, मैं उसकी इज्जत नहीं करती, आई डोंट रिस्पेक्ट हिम, आई डोंट रिस्पेक्ट हिम, और प्यार खत्म हो गया, एंड द लव जस्ट इंडेड, एंड द लव जस्ट इंडेड, आपने कहा कि आप इस रिश्ते को निभाना चाहती हैं, यू सैड दैट यू वॉन्ट टू कमिट टू दिस रिलेशनशिप, यू सैड दैट यू वॉन्ट टू कमिट टू दिस रिलेशनशिप। तो फ्रेंड्स ये थे कलंक मूवीज़ के कुछ आगे सेंटेंसेस, मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे सेंटेंसेस लेकर आऊँगा, तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आया तो मेरी वीडियो को लाइक करें।